Good morning, dear children and dear parents. This is your language worksheet. Name the pictures. Now, what you have to do here? You have to name the pictures and you have to write the name of the pictures here below the picture. Okay, parents, here you have to help कि आप पहले बच्चों से है ना हर एक ऑब्जेक्ट के नाम बुलवाइए. ठीक है, फिर वो नाम एक बार बोलेंगे, फिर बच्चों को बोलना है कि उनके नाम वो खुद से, जैसे ये है कैट, तो आपको क्या बताना है? CAT कैट नहीं सिखाना है, हमको सिखाना है क एट कैट. C सेज क, A सेज ए, T सेज ट. फिर बच्चा लिखेगा यहाँ क एट कैट. ऐसे ही आपको सारे पिक्चर्स के नाम बुलवाने हैं और लिखवाने भी हैं. सी, जैसे कैट, बैट, मग, डॉग, हैन, पैन, पिन, बिन. डस्टबिन वाला बिन है ये. बॉय और टॉय है ना, राइमिंग वर्ड है. देखो सारे बच्चों को पहले सारे वर्ड्स बुलवाइएगा और फिर उसको वर्ड्स की राइटिंग भी करवानी है आप लोगों को. ओके, थैंक यू.